बेसिक्स पढ़ा है आपको सीसेट में इंग्लिश के लिए, तो आप बहुत अच्छे से इम्प्रूव कर सकते हो. तो मेक श्योर कि आप ये सारे पे फोकस करते हो और ईच सेक्शंस पे अपना अपना फुल्ली टाइम देते हो. तो मेक श्योर कि आपको 24 आवर्स में 5 आवर्स कम से कम सीसेट के लिए देना है. हेलो एस्केपेड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल. आई एम स्नेहा एंड यू आर वॉचिंग एस्केपेड विद स्नेहा. So guys, before starting this video, make sure you subscribe to my new channel where I will be posting my vlogs, my study routine and everything. So make sure you subscribe to that channel as well. So guys, in today's video, we will be discussing about what should be your study plan for November 2021 CSET attempt. So guys, this is a very, very basic plan that you should follow. I would be telling you about how much time you should spend and what things you should focus on. But guys, make sure that I would be not telling you about your routine, like wake up at 7, brush at 7:30. So these are some basic things which you can manage, okay? You should just know that what times you should spend in your studies and what you should study, how much hours you should provide to your studies and focus on other things. So make sure you watch this video. So I would be telling you about your study plan, and so you can adjust your timings accordingly. The first thing you should know before making your routine is when you wake up, okay? So if you are a later waker, don't worry guys, sab 7 baje 5 baje nahi hote, it is good for health. But if you are studying till late, you should wake up late, okay? Because you should complete at least 7 hours of sleep, okay? Usse zyada nahi ki ab din bhar so rahe, raat mein 12 baje so gaye the aur 10 baje uth rahe, that's not good. Look who's talking. But you should focus on your studies, your health too. Because सिर्फ study पर focus करोगे और health degrade होती जाएगा ना, तो पढ़ोगे ना तो वो याद भी नहीं रहेगा. So focus on your health too. And so first you should know that when you wake up, okay? अगर आप जल्दी करते हो उठते हो, उस अकॉर्डिंगली आप टाइम मैनेज कर लो. बट फर्स्ट यू शुड नो दैट वेन यू वेक अप, आफ्टर वेकिंग अप वॉट यू शुड डू एंड हाउ यू शुड. सो वेक अप, डू योर बेसिक डेली नेसेसिटीज, वट एवर यू डू. Have a good breakfast and sit for your first study, okay? First timing of your study. So here, focus on the things. If you love studying in the morning, so focus in the hard topics like legal aptitude, economics, or it's the morning. So best thing you can do is look at the newspaper and study the current affairs. It would be like, okay, so subah utke newspaper bhi padh rahe ho and you are just gaining your current affairs also. So it would be really good if you study newspaper in the morning. So you don't need to study detailed how to study current affairs. I have made a detailed video, you can go and check it out. But so once you have studied your current affairs, like you revise, you study for 1 hour, okay? आप पहले 1 घंटे आप पढ़ लो, न्यू न्यू जो भी आए हैं, आपको क्या चीज़ फोकस करना चाहिए. क्योंकि आपने अभी शुरू किया, मान लो आपने जुलाई से पढ़ना शुरू किया, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक को आपके जानने हैं. आपका अक्टूबर 10, 12 तक को आपको करंट अफेयर्स जानना पिछले 1 ईयर से. सो आपको पिछले 1 ईयर का भी कवर करना है. तो एक न्यूज़पेपर पढ़ने में आपको भले 10 मिनट्स लगे, क्योंकि आपको सिर्फ इकोनॉमिक रिलेटेड न्यूज़ चाहिए, भले 10 मिनट्स लगे, बट मेक श्योर दैट यू स्टडी प्रीवियस न्यूज़ ऑल्सो, ओके? प्रीवियस चेंजेस विच आर मेड इन द इकोनॉमी. सो आफ्टर दैट वॉट यू शुड डू, डू वॉट एवर यू हैव अ बाथ, डू समथिंग, योगा वगैरह जो भी आपको करना है, आप थोड़ा 1 घंटा का ब्रेक ले लो. 1 to 2 hours आप ब्रेक ले सकते हो, 3 hours भी ब्रेक ले सकते हो. आप अपना कुछ स्टडी, आपको जो कोर्स मटीरियल है आप वो पढ़ लो, एंड आपको जो अच्छा लग रहा है आप वो पढ़ लो. या नहीं भी पढ़ रहे हो, आप कुछ सॉफ्ट स्किल गेन कर लो, कुछ सर्टिफिकेशन कोर्स आप पढ़ रहे हो वो पढ़ लो, एंड यू आर गुड टू गो फॉर द नेक्स्ट स्टडी टाइम. कि अब आप डिवाइड करो अपने टाइम को, कि आपने 1 घंटा सुबह पढ़ लिया है, 12 बज रहे हैं. अब आप टाइम को डिवाइड करो कि आप 12 से लेकर रात के 12 बजे तक आप जब भी अपना टाइम ले लो, आप 4 आवर्स आपको और डेडिकेट करने हैं अपने स्टडीज़ के. 4 to 5 आवर्स आपको और डेडिकेट करने हैं अपने स्टडीज़ में, ठीक है? आप डिसाइड कर लिए. आप दोपहर में ज़्यादा प्रोडक्टिव फील करते हो तो आप दोपहर में पढ़ सकते हो, जैसे लीगल एप्टीट्यूड, लॉजिकल रीजनिंग, इकोनॉमिक्स. बट इफ यू फील कि दोपहर में सब पढ़ने से नींद आएगा, तो स्टडी इंग्लिश, दैट इज़ द बेस्ट थिंग. स्टडी 1 आवर इंग्लिश, ओके? अगर आपको लगता है कि यार ये तो जल्दी ख़त्म हो गया, 1 आवर नहीं हुआ, तो डोंट स्किप दैट टाइम. हो गया खत्म, चलो चलो चलना है. डोंट डू दैट. बी ऑनेस्ट, बी डिसिप्लिन एंड स्टडी, गेन नॉलेज, ओके? रट्टा मारने के लिए नहीं, गेन नॉलेज. तो क्या करो, आपको एक अच्छा सा बुक उठाओ, आप उसको रीडिंग मारो, उससे आपका वोकैबुलरी भी अच्छा होगा, आप अपने कुछ नए वर्ड्स भी सीख सकते हो, तो इट वुड बी रियली हेल्पफुल फॉर यू. सो नेक्स्ट व्हाट यू कैन डू इज डू 1
आर स्टडी इन द इवनिंग. इवनिंग में आप क्या पढ़ सकते हो? इकोनॉमिक्स पढ़ सकते हो. इकोनॉमिक्स आप इवनिंग में 6 से शुरू करो, या जो भी आपका टाइम जहाँ पे आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो, फोकस्ड होके, डिस्टर्बेंस बहुत कम होता है, उस टाइम आप एक बार इकोनॉमिक्स करो. और रात में अच्छे से बैठ के जब सब सो जाते हैं, या जो भी टाइम आप फील करते हो, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, विच एवर टाइम यू फील लाइक यार दिस इज माई मोस्ट प्रोडक्टिव टाइम, स्टडी लीगल एक्टिविटी. यानी कि आपको रात में ही पढ़ना है, ठीक है? इस 24 आवर्स में आप जब भी मोस्ट प्रोडक्टिव फील करते हो, आपको क्या पढ़ना है? लीगल एप्टीट्यूड, अराउंड 1.5 to 2 hours. सबसे ज़्यादा टाइमिंग आपको इसी में देना है. आप वन सिटिंग में पढ़ो या आप बीच में हाफ एन आवर का ब्रेक लेके पढ़ो, बट मेक श्योर दैट यू स्टडी फॉर अराउंड 2 hours, ठीक है? आप फिर क्या कर सकते हो, आप फिर जो आपका सेकेंड मोस्ट प्रोडक्टिव टाइम है, आप उसमें इकोनॉमिक्स पढ़ो. मॉर्निंग में मेक कर लो कि आपको करंट अफेयर्स ही पढ़ना है, बिकॉज इट वुड बी द बेस्ट टाइम टू स्टडी करंट अफेयर्स. न्यूज़पेपर ताज़ा ताज़ा आया रहेगा, सो इट्स द बेस्ट टाइम टू स्टडी न्यूज़पेपर. न्यूज़पेपर ताज़ा ताज़ा आया रहेगा एंड आपको लगेगा चलो पढ़ लेते हैं, एक बार क्विक गो थ्रू कर लेते हैं इसका, तो आप करंट अफेयर्स पढ़ सकते हो. एंड इंग्लिश आपको जो सबसे लीस्ट बोरिंग लगता है और अपने को नींद आ जाती है, उसमें आप इंग्लिश पढ़ लो, क्योंकि इंग्लिश बहुत ईजी है, सबको अच्छे से आता है. अगर आपको नहीं आता तो आपको इम्प्रूव करने के लिए बहुत अच्छे चांसेस है, क्योंकि बहुत बेसिक्स पढ़ाया आपको सीसेट में इंग्लिश के लिए, तो आप बहुत अच्छे से इम्प्रूव कर सकते हो. तो मेक श्योर कि आप ये सारे पे फोकस करते हो और ईच सेक्शंस पे अपना अपना फुल्ली टाइम देते हो. तो मेक श्योर कि आपको 24 आवर्स में 5 आवर्स कम से कम सीसेट के लिए देना है. एंड इफ यू आर वेरी ब्रिलियंट स्टूडेंट, आप अपने हिसाब से टाइम मैनेजमेंट कर सकते हो. काम ज़्यादा अगर आपको लगता है कि नहीं इसमें थोड़ा ज़्यादा फोकस करना है, इसमें थोड़ा कम करना है, तो यू कैन मैनेज इट अकॉर्डिंगली. बट इट शुड बी अ बेसिक, आपको जो स्टडी प्लान चाहिए ना वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है. और फिर आपको क्या करना है, आपके सैटरडेज को आप क्या करो, हर सैटरडे, आप वीक में 7 days होते हैं, हर 5 days आप पढ़ाई करो, क्योंकि पढ़ाई टोटल पढ़ाई. हर सैटरडे आपने अगर नोट्स बनाया है, आपने मार्क किया है, आप हर सैटरडे रिवाइज करो, 4 to 5 hours ही रिवाइज करो. जो आपका टाइमिंग था, आप सुबह में करंट अफेयर्स पढ़ते थे, तो पूरा वीक का वही टाइम में आप रिवाइज करो सैटरडे को, या जो भी डे आपको अच्छा लगता है. फिर वही अगर आप दोपहर में पढ़ रहे थे इंग्लिश, तो पूरा वीक का इंग्लिश रिवाइज करो उस 1 घंटे में. 2 hours में नेक्स्ट आप पूरा इकोनॉमिक्स रिवाइज करो, नेक्स्ट 2 hours में आप पूरा लीगल एटीट्यूड रिवाइज करो. तो ये क्या होगा कि आपका पूरा वो जो भी आप भूले हो गए, क्या होता है इतना ब्रेन कैप्चर करके नहीं रख सकते ना, तो आप एक क्विक रिविजन दोगे तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा. और जो सेकेंड रीडिंग आप किसी भी चीज़ का करते हो ना, वो आपके जो चांसेस होते हैं भूलने के वो कम हो जाते हैं, और आपको अच्छे से और बेहतर तरीके से समझ आता है. तो मेक श्योर यू डू अ सेकेंड रिविजन एवरी सैटरडे. एंड ऑन संडेज व्हाट यू कैन डू, प्रिपेयर योर क्वेश्चंस गाइस. वी आर ग्रोन अप, वी डोंट नीड मॉक टेस्ट पेपर्स. मिल जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मिलते तो क्या खुद से बनाएंगे ना. आप जब रिवाइज कर रहे हो, आप क्वेश्चन पेपर अपना तैयार कर लो, आप उसको आंसर करो. आप चीटिंग कर सकते हो सकता है, तो आप अपने पेरेंट्स को बोलो, तो पापा ये सब में से आप मेरे को, ये सब मेरे नोट्स है, इसमें से आप मेरे को क्वेश्चंस बना के दो. वन लाइनर क्वेश्चंस है, इजीली कोई भी बना के आपको हेल्प कर सकता है. अगर नहीं होता आप खुद से बनाओ, क्योंकि आप क्वेश्चन बना रहे हो, आपको आंसर याद रह जाते हैं तो क्या बात है, होगा एग्जाम में भी वही वैसे क्वेश्चन आपको याद रह जाए, ठीक है? या बेहतर होगा कि आप कोई मॉक टेस्ट पेपर्स ले लो, डाउनलोड कर लो मॉक टेस्ट पेपर्स, फ्री में बहुत सारे मॉक टेस्ट अवेलेबल हैं, आप डाउनलोड कर सकते हो. सो या 11 rupees, 21 rupees में मैंने देखा है, तो आप वो भी डाउनलोड कर सकते हो. तो मेक श्योर कि आप एक हर डे और हर वीक आप टेस्ट ले रहे हो. आप मॉक टेस्ट अगर बाय करोगे तो आपके अकॉर्डिंगली नहीं होंगे, आपने जो पढ़ा है वो नहीं होगा, बट आप खुद अपने क्वेश्चंस प्रिपेयर करोगे ना, खुद मॉक टेस्ट बनाओगे अपने लिए, तो क्या होगा कि आपने जितना पढ़ा है उतना ही क्वेश्चन अपने से पूछोगे, तो वो ज़्यादा बेहतर होगा. सो बट मेक श्योर गाइस यू स्टडी वेरी वेल, प्रिपेयर वेरी वेल, मेक श्योर दैट यू मेक योर काउंट, यू डोंट वेस्ट ऑफ 4 to 5 hours अ डे, मेक इट काउंट. सो एट द एंड यू आर एट CS executive, okay guys, it makes very good, you feel very good, you feel like yeah I have done something, I have achieved something. It boosts your confidence, it boosts your self esteem. So make sure, but हवा पे नहीं चलने के झाड़ पे नहीं चलना, ठीक है? आपने अभी मैंने बस CSET ही क्लियर किया है, हाँ आई अचीव अ पॉइंट, बट ठीक है, हमने जो हम थे वही रहेंगे, ठीक है? तो आपको अपने जो भी आपका मूल होता है ना, आपके जो क्या उसको बोलते हैं, आई एम नॉट गेटिंग द वर्ड, नेवर फॉरगेट योर बेस, ओके, नेवर फॉरगेट वेयर व्हाट हु यू एग्जैक्टली आर, ठीक है? अपना आइडेंटिटी मत चेंज करो अपनी सक्सेस के साथ, बी हु यू आर. सो गाइज, दिस वॉज इट फॉर द वीडियो. मेक श्योर सब्सक्राइब टू माई अदर चैनल, दिस चैनल, एवरी चैनल, एंड मेक श्योर इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन कमेंट डाउन बिलो.
and study properly, make it count. See you in the next video. Bye.